कल मेरा ब्लॉग नहीं आया। अभी अपने प्रोफेशन को लेके थोड़ा बिजी रह रहा हूँ, उसी से थोड़ा समय निकाल के मैं इस ब्लॉगिंग को दे रहा हूँ और आप सबका सपोर्ट की आशा करता हूँ। और आज हम अपने काम से छुट्टी होने के बाद हम एक जगह आए हैं, जो जगह मैं थोड़ा एक्सप्लोर कर सकता हूँ। ये है ताजपुर का स्टेट हाईवे जो रांची जाता है। अभी मैं इसी हाईवे पे आया हूँ और बहुत ही प्यारा मोमेंट है। आप शाम में यहाँ पे घूमने के लिए आ सकते हैं। ये ताजपुर से महज 1-2 किलोमीटर अंदर का लोकेशन है और बहुत शांत वातावरण है। ठंडी ठंडी हवा गर्मियों के समय में चलते रहता है।